ले टुनटुनी केला। अरे मैं तुम्हारे लिए संतरा लाया। ए टुनटुनी ले गोभी। मैं तुम्हारे लिए घोंसला लाया। ए टुनटुनी ले समोसा। अरे तुम्हारे लिए लड्डू लाए। ए चंदा मामा मेरी हेल्प करे, मुझे अच्छा सा रास्ता बताए, मैं किधर जाऊँ, इन दोनों के बीच में फंस गई हूँ, कोई तो मेरी मदद करो, कोई तो करो, अच्छा सा रास्ता बताओ चंदा मामा मुझे। देखो टुनटुनी, हेल्प तो मैं तुम्हारी कर दूंगा, पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करवा दो और वीडियो को लाइक करवा दो। मेरे प्यारे से दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो, जल्दी से कर दो, जल्दी लाल बटन दबा दो, फिर चंदा मामा मुझे बहुत अच्छा रास्ता बताएगा। अरे वाह टुनटुनी चिड़िया, तुम्हारे प्यारे से दोस्तों ने इस चैनल को सब्सक्राइब करना शुरू कर दो, वीडियो को लाइक भी कर रहे हैं। मैं अच्छा सा रास्ता बताऊंगा, देखो तुम टुनी चिड़िया की तरफ चले जाओ।